अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और क्या बोलती है पब्लिक? पंजाबी उर्फ बीटल ब्रीड, 44 टू 45 इंच हाइट, 110 केजी वज़न, 8 दांत अभी लगा चुका है। बकरा खस्सी है। कौन बोलता है हम खस्सी में सौदा नहीं करते? देखो, और लाए माशाल्लाह हाइटेड, वेटेड और क्वालिटी चीज़, वो तो आप लोग बताओगे। ऊपर दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हो या व्हाट्सअप कर सकते हो। जो भी है रब्ता करना, ये नंबर पे कॉल करे या व्हाट्सअप करे। चीज़ जब इतनी बड़ी है तो प्राइस भी वैसा ही होगा। तो बाद में ये सवाल नहीं करना है कि भाई बकरा लेंडी में सोना हकता है या ये हकता है, इतनी महंगी क्यों चीज़ है। बस जैसी चीज़ है, जैसी मेहनत है, वैसा प्राइस रहेगा। छोटी चीज़ छोटा प्राइस इंशाल्लाह है। अगर दुश्मन दुश्मन ज़माना, गम नहीं गम नहीं है। अगर दुश्मन दुश्मन ज़माना, गम नहीं गम नहीं। कोई आए कोई आए कोई आए कोई आए, हम किसी से कम नहीं है। अगर दुश्मन दुश्मन ज़माना, गम नहीं गम नहीं। बस दुआ में याद रखना,